A very good evening to all the persons, my patients, my friends who have logged in today with us. Expecting a baby is a time full of excitement, joy, and anticipation, but all this can be ruined by stress and worry in our life. The stress could be because of some high-risk conditions of pregnancy, some medical disorders which make it a high-risk pregnancy, or it could be because of some relationship issues with a family member, be it husband or the in-laws, or it could also be just a state of mind. There could be many causes of worry. We have mood changes in pregnancy. We become irritable. We have nausea and vomiting. These are the usual features which every woman face during pregnancy. This is because of some hormonal changes which occur. Our shape is disfigured. We become bulky. We have some skin changes. Our skin becomes hyperpigmented. It becomes rough. We do not expect such changes at such a good time, but this happens. Besides this, the working women also have a different set of problems. They have some relationship problems with their colleagues, with their bosses at work. And besides this, they also have to manage the household work. Many questions are there which come in mind of each and every pregnant woman. Will my baby be healthy? How will I deliver? Will it be a normal delivery? Or will it be a cesarean section? I will have to undergo a surgery to deliver. Would I be able to tolerate pain? Because the labor pains, as everybody knows, is a big amount of pain. Will my baby cry as soon as the baby is born? Will I have a girl or a boy? How will my in-laws react to the gender of the baby? Would they like if I deliver a female child? Would they like if I deliver a boy? All this leads to stress, fear, and anxiety. So the purpose of organizing this webinar is to teach you how to relieve yourself of anxiety and stress, give you better sleep, connect you to your changing body needs, give you peace of mind, lower the risk of postpartum depression, as this can also happen sometimes, and prepare you for the delivery, which is a big event in everybody's life. To address this issue, myself at Astha Maternity and Laparoscopy Center, Lucknow, have taken this initiative to bring to you some experts every fortnight so that you can understand how helpful it is to train your mind at conscious and subconscious levels in order to relieve you of the stress which happens during pregnancy sometimes. So, the topic which we would be discussing today is pregnancy, meditation, and spirituality. Myself, Dr. Sumita Arora, an obstetrician and gynecologist at Astha Maternity and Laparoscopy Center, Lucknow. With me joining today is Mrs. Payal Arora. She is an integrated spiritual hypnotherapist, a radical healer, behavioral and soft skill trainer, and also a mind trainer. She has facilitated transformational and behavioral resolutions at a conscious subconscious level by training the mind to achieve desired results. Why is this important? What an expecting mother feels is passed on to the baby. What she thinks, the baby thinks. What she feels, the baby feels. When she is happy, the baby is happy. When she's sad, the baby becomes sad. All this becomes the sanskar of the baby, and this is called the sanskar. This remains with the child throughout his or her life. This is the reason why stress should not be there. Kuch bhi worry hamare dimag mein nahi honi chahiye, and if as soon as it occurs, it has to be addressed as soon as possible. This has to be managed because we want the best for our child. Hum chahte hain ki hamara bachcha peaceful ho jaye, loving ho, powerful ho, happy ho, joyful ho. In questions ke answers ke liye hum kisko dekhte hain sabse pehle? Hamare ghar mein hamari mata ji hain, mother in law, hamare husband hain, hamare partners hain, hamare friends hain, aur hum apne doctor ko dekhte hain jo ki hamari obstetrician and gynecologist hain. Now, who is she? She is a busy obstetrician
Trying to cope up with all the patient's needs and demands, she might be overworked and may not be able to answer each and every small query of each and every patient. So therefore, I felt the need to talk to you all together today and answer a few queries and help you in managing your stress by organizing this webinar. She is a peaceful obstetrician, and I always try to give more to my patients by making small efforts like this. This is a sweet little baby. We are all waiting for this bundle of joy. So let's first decide, what is pregnancy? It's a blessing or a curse? Of course, yes, it's a blessing. So let's not spoil our joyful journey, joyful experience of pregnancy because of this fear, tension, anxiety, और हमारे प्री टर्म बर्थ के इंसिडेंट्स ना हो, हमें पोस्टपार्टम डिप्रेशन ना हो, जब हम चाहते हैं अपने बच्चे के साथ समय बिताना, हमारा स्टेट ऑफ माइंड इतना अच्छा हो कि हमें पोस्टपार्टम डिप्रेशन जैसी कोई चीज छू के तक ना जाए. वी आर एक्चुअली हेल्पिंग गॉड बाय क्रिएटिंग अ न्यू बीइंग. अ प्रेग्नेंट वुमेन इज एक्चुअली हेल्पिंग इन द वर्क ऑफ गॉड. एंड आई ऑल्सो फील ब्लेस्ड टू हैव द कैपेसिटी टू हेल्प ईच वन ऑफ यू bring a new life into this world. This is our gift from God. Let's take care of it right from the time it is in our womb. It has been rightly said, there is beauty in the madness of becoming a parent. We should understand, we should take a pledge that my baby is my responsibility, and we have to take each and every action so that we can help the baby come out as a happy, peaceful, joyful human being. See, there is a science behind this thing which I am speaking. Prenatal meditation is a science which actually has a lot of research behind it. Iske piche bahut studies hui hain. Ye sirf aisi hi baatein nahi hain. Ye doctor bhi kehte hain ki iske piche ek bahut badi science hai. Kaise? Hypothalamus hamare brain mein hota hai. हमारे ब्रेन से, हाइपोथैलेमस से कुछ सिक्रीशंस होते हैं जो हमारे पिट्यूटरी, जो कि हमारा मास्टर ग्लैंड है, हार्मोन ग्लैंड है, वहां तक कुछ आते हैं. पिट्यूटरी से दूसरे सेट ऑफ हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो कि हमारे एड्रीनल ग्लैंड, जो कि हमारे एब्डोमेन में है, किडनीज के ऊपर ग्लैंड हैं, उन तक पहुँचते हैं थ्रू द ब्लड स्ट्रीम. अब इन एड्रीनल ग्लैंड से हमारे स्ट्रेस हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो कि कॉर्टिसोल कहते हैं जिसको. अब ये कॉर्टिसोल हमारे प्लेसेंटा से होते हुए हमारे अंदर बढ़ते हुए बच्चे तक पहुंचता है, और वो हमारे बच्चे के तक पहुंच के उसकी प्रोग्रामिंग करता है. द बेबीज ब्रेन इज ऑल डेवलप्ड इन द इनिशियल 90 डेज ऑफ आर कंसेप्शन, एंड इट इज सच अ स्ट्रेंज थिंग दैट फॉर द इनिशियल 30 डेज वी आर नॉट इवन अवेयर दैट वी आर प्रेग्नेंट. So out of those 90 days, one third of the time, 30 days have already passed when we do not even know that we are pregnant. So this has to be made a habit of keeping away from stress. A patient who is suffering from infertility, jiska pregnancy nahi ho raha hai, jisko abortion ho ja raha hai, जो कभी भी ट्रीटमेंट की मदद से, डॉक्टर से पीसफुल रह के प्रेगनेंसी अचीव कर सकता है, वो पेशेंट अगर अभी से स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए मेथड ले लेगा, तो उसका जो इनिशियल 30 डेज है वो भी बच्चे पर अच्छा अफेक्ट डालेंगे, उनको प्रेगनेंसी जल्दी होगी, यानी कि इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम से वो बचेंगे. अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो दे विल नॉट हैव अबॉर्शंस ऑल्सो. So what I have seen in my 25 years of practice is that jo patient bilkul ekdam doctor pe faith karke aata hai aur wo peaceful rehta hai, samne patient baithta hai to doctor ko samajh mein aa jata hai experience se ki aap kitna at peace ho. Agar wo peaceful hai, yani ki uska dimag shant hai, wo kuch aisi cheeze karta hai jiski wajah se usko stress kam hai, तो वो पेशेंट जल्दी कंसीव करते हैं. और अगर आप डिस्टर्ब्ड हैं अपने ट्रीटमेंट के दौरान, तो आपको ट्रीटमेंट भी कम फायदा करता है और प्रॉब्लम्स भी ज्यादा होने की प्रॉब्लम होती है. हर किताब में, हर अच्छी किताब में लिखा है, अच्छा सोचेंगे तो अच्छा होगा.
तो इसीलिए इसकी बहुत इम्पोर्टेंस है कि आप अपना स्ट्रेस को दूर रखें सो दैट आपके शरीर में स्ट्रेस हॉर्मोन्स कम रहें विद द हेल्प ऑफ मेडिटेशन एंड गुड थिंकिंग एंड दिस इज गोइंग टू गिव यू वेरी वेरी लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट्स. वी हैव टू टेक अ प्लेज टूडे ऑल ऑफ अस हु आर सीइंग दिस प्रोग्राम हु आर विद अस इन दिस प्रोग्राम दैट वी विल टेक आउट सम पार्ट फ्रॉम आर शेड्यूल फॉर आवर सेल्स. We will read some simple self-help books. We'll study and listen to some spiritual sessions. We will forgive the deeds of other. We will forgive those who have hurt us in the past. We will have this feeling of let go. हम छोड़ देंगे उन चीजों को जो कि हमारे साथ किसी ने हमारे साथ कुछ बुरा किया है. हम उसको forgive करेंगे तो वहां से हमको positive vibrations मिलेंगी और हमको अच्छा फील होगा, हमें फायदा होगा. गुड थॉट्स होने चाहिए हमारे अंदर. वी हैव टू कनेक्ट विद द सुप्रीम पावर, बी इट अल्लाह, बी इट भगवान, बी इट जीसस, बी इट एनीबडी. इट हैज टू, वी हैव टू कनेक्ट विद द सुप्रीम पावर बाय हेल्प ऑफ मेडिटेशन. वी हैव टू अवॉइड टर्बुलेंट थॉट्स. हमको बहुत एडवेंचरस मूवीज, बहुत सस्पेंस वाली मूवीज, बहुत वायलेंस वाली मूवीज, बहुत गंदी लैंग्वेज वाली मूवीज नहीं देखनी है. वी हैव टू अवॉइड बैड न्यूज. वी हैव टू इन सम वेज अवॉइड रीडिंग न्यूज़पेपर्स आल्सो. दिस टाइम जब हमारा न्यूज़पेपर सारी ऐसी कोविड की खबरें, रेप की खबरें, मर्डर की खबरें, एक्सीडेंट की खबरों से भरा होता है आज के न्यूज़पेपर्स, तो वी हैव टू अवॉइड दिस. वी हैव टू अवॉइड सस्पेंस मूवीज. हमको ऐसी चीजें जो हमारे अच्छे थॉट्स लाएं. ऑल दिस टर्बुलेंट थॉट्स, न्यूज पेपर्स, सस्पेंस, ऑल दिस कैन कॉज एंग्जाइटी, फियर, एंड ऑल दिस बिलीव मी इज ट्रांसफर्ड टू आवर बेबी. वी हैव टू अवॉइड ऑल दिस. सो फ्रेंड्स, दिस वॉज अ शॉर्ट शॉर्ट कम्युनिकेशन विच आई हैड टू कम्युनिकेट. सो नाउ आई वुड रिक्वेस्ट our guest speaker with us, Mrs. Payal Arora. She's an expert, as I have already told you. She would be here with us and she would explain how we can help ourselves be away from stress, anxiety and fear. I welcome you, Payal ji. Thank you so much, Dr. Sumita. Just to check, you can hear me? Yeah. All right, thank you. Very good evening to everybody who's joined us today on this platform for this webinar on managing stress during pregnancy. It is good to see that all of you have taken the time to come out and join us so we can share some thoughts on this subject. Dr. Sumita has set the tone very well by explaining to us how we are really unaware of how our programming happens and how that actually impacts the way we think, the way we feel. And these all thoughts and feelings are actually transferred into our baby. So I would just like to acknowledge the fact that most of us who are here today on this platform are people who are expecting, who are in the beautiful journey of pregnancy. We may have some people who would have joined us who find it difficult to conceive, are probably going through the infertility treatment. So irrespective, I welcome all of you to this session. My background is that I am a clinical hypnotherapist and a radical healer. And I am here today to just give you a little insight into the working of our mind, how stress is generated, and how we need to manage stress during this time of our pregnancy. So to just give you an idea of how we will conduct the class, ये class हम दोनों हिंदी और इंग्लिश में कंडक्ट करेंगे. अगर आपके कोई questions होते हैं, queries होती हैं, तो आप please उन्हें chat box में लिख दीजिएगा. और जैसे जैसे हम रुकेंगे बीच बीच में, हम आपके questions और queries को answer करते रहेंगे. Approximately हमें एक घंटा लगेगा इस session में. इस session के दौरान I will request कि अगर आप अपने साथ एक पानी का glass रख लें, एक पेन और पेपर रख लें, क्योंकि हम कुछ चीज़ें आपको बताएंगे जो आप नोट कर सकते हैं और बाद में उन्हें रेफर कर सकते हैं. अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो उसे प्लीज़ ऑफ कर दीजिए या साइलेंट कर दीजिए, ताकि आप अपनी अनडिवाइडेड अटेंशन अगले एक घंटे के लिए अपने अपने बच्चे और अपने परिवार की बेहतरी के लिए लगा सकें.
और अगर ईयरफोन्स हैं तो वो लगा लीजिए, क्योंकि इट विल बी इजियर फॉर यू टू हियर एंड देर विल बी नो डिस्ट्रैक्शन फॉर अराउंड यू. सो एज वी प्रोसीड आई विल कंडक्ट अ फ्यू एक्सरसाइजेस. इन एक्सरसाइजेस की मैं आपको पहले इंस्ट्रक्शंस दूंगी, आप वो इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुनिएगा और फिर मैं उन्हें रिपीट करूंगी, आप वो एक्सरसाइजेस तब करिएगा. सो अगर आप सब लोग तैयार हैं, चैट बॉक्स में लिख दीजिए, हम आज का ये फिर प्रोग्राम शुरू कर सकते हैं. Okay. So today we are going to talk about managing stress during pregnancy. In this we will cover a few topics. The first topic that we will go through would be what is stress and what are the causes of stress. Pregnancy ke dauran hame stress kyun hota hai aur uske kya karan hote hain. Ye stress kaise create hota hai, kaise hamare andar ye stress generate hota hai, और अगर ये स्ट्रेस है तो क्या ये हमारे बच्चे को और हमें इम्पैक्ट कर सकता है. इसके बाद हम देखेंगे कि चलिए अगर स्ट्रेस है तो उसे हम मैनेज कैसे करें, क्या करें जिससे कि इस टाइम पे जो हमारे लिए जो सबसे खूबसूरत समय होना चाहिए, क्योंकि हम एज वीमेन वी बीन एम्पावर्ड विद द यू नो गॉड हैज गिवन अस दिस ब्यूटिफुल गिफ्ट ऑफ बीइंग एबल टू जनरेट अ लाइफ विद इन अस एंड कंटिन्यू द प्रोसेस ऑफ लाइफ ऑन दिस प्लैनेट. सो हम इस स्ट्रेस को कैसे मैनेज करें कि ये समय हमारे लिए एक बहुत ही खूबसूरत समय हो. एंड आखिर में हम एक छोटी सी मेडिटेशन करेंगे. इस मेडिटेशन के लिए हम आपको इंस्टेंस अलग से देंगे. तो दैट इज हाउ वी हैव प्लान द सेशन फॉर टुडे. सो लेट्स स्टार्ट द डे एंड ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि स्ट्रेस होता क्या है, व्हाट इज स्ट्रेस. Now, stress is defined as a state of mental or emotional strain resulting from a demanding situation. मतलब कि मानसिक या भावनात्मक प्रभाव जब हम पे पड़ता है उसे हम स्ट्रेस कहते हैं. क्या ये स्ट्रेस मुझे इम्पैक्ट करेगा? नीडलेस टू से जब आप स्ट्रेस्ड होते हैं आप अपनी बॉडी में स्ट्रेस को खुद फील कर सकते हैं. आपको समझ आता है कि यार आज कुछ ठीक नहीं है. आपकी बॉडी आपको छोटे छोटे एग्जाम्पल्स देती है, सिम्टम्स देती है. ये सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? आपको जकड़न महसूस होती है अपने कंधों में, सिर दर्द हो सकता है, बॉडी थकी थकी लगती है, किसी एक स्पेसिफिक जगह पे आपको दर्द हो सकती है, या और भी कोई स्पेसिफिक आपको आइडिया आ जाता है खुद ही कि यार आज कुछ गड़बड़ है, आई एम फीलिंग स्ट्रेस्ड. अकेली ऐसी चीज नहीं है जो प्रेगनेंसी के दौरान हमें पकड़ सकती है, उसके साथ फियर या डर भी होता है. तो क्या ये डर और स्ट्रेस मुझे और मेरे बच्चे को इम्पैक्ट करता है? जी हाँ, ये आपको और आपके बच्चे को बिल्कुल इम्पैक्ट करता है. आपके साथ एक छोटा सा एग्जाम्पल शेयर करती हूँ. इफ वी गो बैक टू आवर टेक्स्ट, सो दीस टेक्स्ट एक्चुअली टेल अस, लाइक महाभारत का एग्जाम्पल लेते हैं हम. अभिमन्यु को चक्रव्यूह भेदना आता था. उसने अर्जुन जब सुभद्रा को चक्रव्यूह भेदने का तरीका समझा रहे थे उस समय उन्होंने सुन लिया था. अगर उस समय गर्भ में होने वाले बच्चे को हमारी बात सुनाई दे सकती है, साइंस तो वही है आज भी, बदला तो कुछ भी नहीं है. तो आइए थोड़ी सी जानकारी लेते हैं कि ये कैसे इंफॉर्मेशन ट्रांसफर होती है, कैसे बच्चे तक हमारा स्ट्रेस पहुंचता है. डॉक्टर सुमिता ने भी इस बारे में बताया था साइंटिफिकली भी कि ये स्ट्रेस बच्चे तक कैसा पहुंचता है, और उसी के ऊपर मैं आपको थोड़ी और इंफॉर्मेशन दूंगी. एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी, जो इंफॉर्मेशन मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये मेरी इंफॉर्मेशन नहीं है. This information has come to me from my higher masters and teachers, and I will be passing this information on to you only as a लगाना
nothing to do with religion. It is purely logic and a science. So इससे पहले कि हम देखें कि फिर जाता कैसे है बच्चे में, ये समझने की कोशिश करते हैं कि इस फियर और स्ट्रेस के कारण क्या होते हैं। कुछ आम तौर पर पाए जाने वाले कारण आप सबके साथ शेयर करूंगी। दीज कॉजेज आर नॉट लिमिटेड टू द लिस्ट आई शेयर, दे कुड बी मेनी मोर कॉजेज, दे कुड बी डिफरेंट कॉजेज फॉर डिफरेंट पीपल, बिकॉज इट वुड डिपेंड ऑन आवर प्रोग्रामिंग। ये प्रोग्रामिंग क्या है मैं आपको इस स्लाइड के बाद समझाऊंगी। सबसे पहला कॉज जो हम देखते हैं आमतौर पर वो प्रेगनेंसी से रिलेटेड डिस्कम्फर्ट का होता है। नौजिया, टायर्डनेस, मूड स्विंग्स, चेंज इन बॉडी, चेंज इन द वे वी लुक, द वे वी फील, हर इस चीज के बारे में हमने इतना कुछ बचपन से सुना होता है और देखा होता है कि हमें इन चीजों को लेके डर लगने लग जाता है। द सेकेंड वेरी कॉमन फियर विच इज फाउंड इज फियर ऑफ द जेंडर ऑफ द बेबी एंड द रिएक्शन ऑफ द फैमिली मेंबर्स। अगर लड़की हूँ क्या होगा, अगर मेरी पहले ही दो बेटे हैं जो तो बेटी ही चाहिए, अगर इस बार बेटी नहीं हुई तो क्या होगा। इस तरह के डर और स्ट्रेस कॉजिंग फैक्टर्स आमतौर पर देखे जाते हैं। इफ़ यू आर अ वर्किंग वूमन एंड इवन इफ यू आर नॉट, अगर आप अकेले रह रहे हैं तो बच्चा आएगा, काम बढ़ेगा, घर कैसे मैनेज होगा, को कौन देखेगा, मेरा काम कैसे चलेगा, आई एम ड्यू फॉर अ प्रमोशन, व्हाट विल हैपन एट वर्क। दिस इज अनदर फैक्टर विच कैन कॉज स्ट्रेस। फियर ऑफ लेबर कहानियां सुनते हैं जिसमें कहीं हमारे सबकॉन्शियस मेमोरी में ये चीजें बैठ जाती हैं कि डिलीवरी एंड बर्थिंग इज अ वेरी पेनफुल प्रोसीजर। सो इससे रिलेटेड हम क्या मेरा डॉक्टर हैंडल कर पाएगा मेरी डिलीवरी, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस है मेरा तो, क्या मेरा बेबी नॉर्मल होगा, क्या मेरा बेबी हेल्दी होगा, क्या मेरा बेबी सुंदर होगा। ये भी एक कॉमन बात आ जाती है, कई बार फियर आता है कि भाई मेरे बेबी का रंग अच्छा होना चाहिए। जो फिजिकल और हार्मोनल चेंजेस हमारे अंदर हो रहे हैं, क्योंकि इन बारे में हमने सुना है। आज की डेट में एक चीज और है जो बहुत कॉमन हो गई है, कोविड का डर। मेरे को रोज हॉस्पिटल जाना है, हर 15 दिन में चेकअप है, अब मैं हॉस्पिटल जाऊंगी, पहले ही आई एम प्रेग्नेंट, मैं कैसे मैनेज कर पाऊंगी, तो ये एक डर और होता है। हमारे उन दोस्तों के लिए जिन्हें कंसीव करने में दिक्कत होती है, एक कुछ चीजें मैं शेयर करूंगी। अक्सर आप सुनते आते हैं कि यार आजकल तो लोगों को इतनी प्रॉब्लम होती है, लोग कंसीव ही नहीं कर पाते, वो एक डर और जहन में बैठ जाता है कि भाई यू नो विल आई बी एबल टू कंसीव। So all these become the causes of stress. As I said earlier, let's try now understand ki stress aata kahan se hai, kahan se originate hota hai, mujhe aur mere baby ko kaise impact hota hai. Let's understand. Thoda sa theory hai jo ab main aapko karaungi, lekin main usko bahut simple karke aapko bataungi aur ek exercise iske beech mein hum karenge. To aap log please thoda sa dhyan dijiyega, instructions dhyan se suniyega. ओके, सो अब हम जिस थ्योरी की बात करेंगे, ये ठीक है।
Sorry, just to check, can you hear me? Can you hear me? Yes, you can hear. Sorry, I thought there was some internet connection issues. I think they've been resolved, so I'll just continue. Okay, so now we'll get into the theory of the mind. How does the human mind work? This theory is actually based on a lot of research work which has been done by Dr. John Kappes. What I'm going to present to you is my interpretation of this work with respect specifically to pregnancy and stress related to pregnancy. So just to give you a little understanding, the human mind can be actually compared to a computer. Now, if I talk about the mind, kya humne mind ko kabhi dekha hai? Is it an organ that can be located in our body? No. Is it an organ that if I were to go and take an x-ray, it would be visible? No. Again, is it like the kidney, the livers, the intestines, which can be located within our body? The answer is again, no. Yet we all talk about the mind time and again. Mera man kar raha hai, mujhe aisa lag raha hai. To ye kahan se lagta hai, ye kya hai, man hai kya? To isko thoda sa samajhne ki koshish karte hain. Now, jo insaan ka man hai, usko hume computer ki screen ke tarah le lete hain. Ye hamara computer hai. Computer mein memory hoti hai, ROM and RAM, random access memory, read-only memory. Usi tarha hamare mind mein bhi do tarah ki memory hai ya do tarah ke mind hai. Ek hai conscious mind jo aap ye upar ka part dekh rahe hain aur ek hai subconscious mind jo niche aapko bada part dikh raha hai black line ke niche. Jo hamara conscious mind hota hai wo chetan man hota hai. Abhi main saans le rahi hu, mere piche pankha chal raha hai, probably curtains ka color hai. ये सारी चीजें मेरे कॉन्शियस माइंड में हैं. मैं आपसे बात कर रही हूं तो मैं सोच के बात कर रही हूं, लेकिन ये एक बहुत लिमिटेड पार्ट होता है. 10-12% हमारा कॉन्शियस माइंड होता है. जो अवचेतन मन है या सब कॉन्शियस माइंड है, वो बल्क ऑफ आवर माइंड इज द अनकॉन्शियस माइंड, सॉरी द सबकॉन्शियस माइंड. नाउ व्हाट एग्जैक्टली इज द सबकॉन्शियस माइंड? द सबकॉन्शियस माइंड इज 9 टाइम्स लार्जर and 6,000 times more powerful than the conscious mind. So, agar consciously main ek thought create karti hu, wo jitni bhi powerful hogi, meri subconscious thoughts usse 6,000 times zyada powerful hoti hain. To sum up, the human mind is an abstract thing. It cannot be seen. You can't really pinpoint and say this is the human mind. हिंदी में उसे कहा जाता है कि अमूर्त है या सूक्ष्म शरीर है, आप उसे देख नहीं सकते हैं. और विज्ञान ने भी अभी इतनी तरक्की नहीं की है कि ह्यूमन माइंड को पकड़ सके या उसकी पिक्चर ले सके या फोटो ले सके और उसे हम समझ सके. बट द माइंड बिकम्स द सीट ऑफ ऑल कोर इमोशंस दैट वी फील इन आर एक्सपीरियंस एंड इन आर बॉडी. सो जो मूल स्रोत है जिससे हमारी भावनाओं को हम महसूस करते हैं, वो हमारा मन या माइंड होता है. इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मैं आपको और दूंगी और फिर हम एक एक्सरसाइज करेंगे जो आप सब अपने घर बैठे मेरे साथ कर सकते हैं. वहां जाने से पहले थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन और है. जब एक बच्चा पैदा होता है, उसे कोई समझ नहीं होती क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या हो रहा है. पर जैसे जैसे एक बच्चा बड़ा होता है, 7-8 साल की उम्र में एक फिल्टर डेवलप होता है. उस फिल्टर की बेसिस पे बच्चा जिंदगी को समझने लगता है. गर्म चीज को हाथ लगाएगा, उसे समझ आती है कि हाँ ये गर्म है. एक्सपीरियंसेस हो चुके हैं और उन एक्सपीरियंसेस को वो बच्चा अब समझने लगता है. तो वो जिंदगी को एक डुअलिटी में देखने लगता है, द्वैता या दोहरापन. Every experience we have on earth is based on this duality. We know good because we've experienced bad. We know love because we've experienced hate. We know fear because we've been confident. We know stress because we've been stress-free. So ye ek filter ban jata hai. Hamara har experience jo hame hota hai is filter ke through nikalta hai. Aur jab wo is filter ke through nikalta hai, hamara ek belief system hota hai.
उस बिलीफ सिस्टम से निकलते हुए हम उस पर जजमेंट लगाते हैं, क्योंकि हमें हर चीज कुछ अच्छा लगता है कुछ बुरा लगता है, और जो चीज अच्छी लगती है उस पर हमारा एक इमोशनल चार्ज आता है हैप्पीनेस का, या जो चीज बुरी लगती है उस पर एक इमोशनल चार्ज आता है एंगर का, फियर का, सैडनेस का। तो वो इमोशनल चार्ज से होते हुए हमारे ब्रेन में या माइंड में, सॉरी ब्रेन नहीं माइंड में, ये एक्सपीरियंसेस फाइल होते रहते हैं। जैसे कि आप नॉर्मल कंप्यूटर में देखते हैं कि भाई एक फाइल बनाई, उस फोल्डर में आप चीजें डालते चले गए, डॉक्यूमेंट्स डालते चले गए, वो एक फोल्डर बनता चला जाता है, फोल्डर के अंदर फोल्डर होते हैं और फोल्डर होते हैं। तो इसी तरह आपके हर एक्सपीरियंस का एक फोल्डर बन जाता है। से फॉर एग्जाम्पल प्रेगनेंसी की बात करते हैं हम, आपने आपकी सिस्टर जो आपसे बड़ी हैं उनकी प्रेगनेंसी थी, हर प्रेगनेंसी वॉज वेरी ईजी, एवरीथिंग वेंट वेल, थिंग्स वर फाइन, शी हैड अ ईजी टाइम ड्यूरिंग हर प्रेगनेंसी, नॉर्मल डिलीवरी, शी वॉज हैप्पी, बेबी वॉज हैप्पी। नाउ वॉट हैव यू एक्सपीरियंस्ड? अ हैप्पी प्रेगनेंसी। तो आपके मन में क्या होगा, ये सारे एक्सपीरियंसेस जाके हैप्पीनेस वाली फाइल में बैठ जाएंगे, क्योंकि आपके लिए एक हैप्पी एक्सपीरियंस था। लेकिन अब अज्यूम करें आपके साथ एक सिचुएशन हुई जहां आपके किसी जानने वाले के साथ प्रेगनेंसी वॉज नॉट वेरी हैप्पी, द प्रेगनेंसी वॉज अ हाई रिस्क प्रेगनेंसी, काफी सारी इश्यूज हुए उन्हें, काफी सारा स्ट्रेस था, काफी सिचुएशंस ऐसी रही जहां पे उनको दिक्कत हुई। तो अब आपके लिए इस प्रेगनेंसी की जो फाइल है वो कहाँ क्रिएट हुई? फियर और स्ट्रेस में। आपने ये सारी चीजें उठाई और डाल दी फियर और स्ट्रेस के फोल्डर में। जो लोग कंसीव नहीं कर पा रहे उनके लिए भी ये कॉजिंग फैक्टर हो सकता है कि बचपन में फैमिली में आपने ये बहुत बातें सुनी हो कि जी आजकल तो बहुत दिक्कत होती है, लोग आराम से कंसीव ही नहीं कर पाते। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती है बीमारियां भी बढ़ती जा रही हैं, प्रॉब्लम्स भी बढ़ती जा रही हैं, और हमने क्या किया, हमने ये फाइल कर दी अपने फियर के फोल्डर में। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज ऑल एक्सपीरियंसेस व्हिच वी हैव पास थ्रू अ फिल्टर ऑफ जजमेंट एंड अ लेयर ऑफ इमोशनल चार्ज एंड गेट फाइल्ड। ये जो इमोशनल चार्ज है दिस इज द की, ये सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि इस इमोशनल चार्ज के बेसिस पे हम अपनी प्रोग्रामिंग करते हैं, और ये प्रोग्रामिंग जो होती है ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड में होती है। जैसे कंप्यूटर के बैकग्राउंड में प्रोग्राम्स चलते रहते हैं, हमें फ्रंट पे तो सिर्फ वो दिख रहा है जिसपे हम काम कर रहे हैं, लेकिन कंप्यूटर में ऐसे बहुत प्रोग्राम्स है जो पीछे चल रहे हैं जो आपको आगे काम करने को अलाउ कर रहे हैं। तो जब ये सारे प्रोग्राम हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चलते हैं, हमें नहीं पता, वी आर अनअवेयर, बिकॉज दिस इज अ साइंस और दिस इज एन इंफॉर्मेशन और नॉलेज विच मोस्ट ऑफ अस आर अनअवेयर ऑफ। अब क्या मैं ये प्रोग्रामिंग अपने बच्चे में डाल रही हूँ? 100%। क्यों? क्योंकि बच्चा हमसे कनेक्टेड है। बच्चा अपनी सारी न्यूट्रिशन, अपनी सारी अंडरस्टैंडिंग, अपनी सारी नरिशमेंट हमसे ले रहा है। अगर हम स्ट्रेस्ड हैं तो हमारा बच्चा भी स्ट्रेस्ड है। तो हम क्या करते हैं, हम अपने सारे प्रोग्राम्स, कुछ पार्ट अपने प्रोग्राम्स का अपने बच्चों में ट्रांसफर कर देते हैं। कैसे होता है? जब बच्चा वूम में होता है या हमारे गर्भ में होता है, तब हम ये सारी चीजें अपने बच्चे में साथ साथ ट्रांसफर कर देते हैं। अब बात अगर ये है कि अगर हम ये सारी चीजें बच्चे में ट्रांसफर कर रहे हैं तो हम क्या करें जिससे कि ये बच्चे में ट्रांसफर ना हो, कोर मुद्दा तो यही है। अब ये समझने के लिए मैं आपको एक छोटी सी एक्सरसाइज कराऊंगी। इस एक्सरसाइज के लिए पहले आप सिर्फ मेरी इंस्ट्रक्शन सुनिएगा। इस एक्सरसाइज के थ्रू हम इमोशनल चार्ज समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर आपको इमोशनल चार्ज समझ आ गया तो आप ये पूरी स्ट्रेस की कहानी को पलट सकते हैं, और आप इस समय को अपने लिए एक अच्छा, हैप्पी, ब्लिसफुल, जॉयफुल, ईजी टाइम बना सकते हैं। ठीक है, तो अब आप प्लीज मेरी इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो आप कंफर्टेबली बैठ जाइएगा। जब आप कंफर्टेबली बैठ जाएंगे और जब मैं आपको इंस्ट्रक्शन दूंगी, आप अपनी आंखें बंद कर लीजिएगा। प्लीज ये ध्यान दीजिएगा कि आपके आसपास कोई डिस्टर्बेंस ना हो। अगर आपको लगता है डिस्टर्बेंस है तो आप प्लीज रिक्वेस्ट कर सकते हैं अपने फैमिली मेंबर्स को कि वो आपको थोड़ा सा टाइम और जगह दे दे जहां आप बिल्कुल अकेली बैठी हों। उसके बाद मैं आपको थ्रू मेडिटेशन, गाइडेड मेडिटेशन,
आई विल टेक यू टू टू एक्सपीरियंसेस जो आपके पास्ट में हुए हैं. पहला एक्सपीरियंस हम देखेंगे जिसमें आपको बहुत डर लगा हो या गुस्सा आया हो. अक्सर हम अपने हस्बैंड से लड़ाई कर लेते हैं या इन लॉज से या मदर से या भाई से और हमें बहुत गुस्सा आता है. तो उस गुस्से या उस डर से कनेक्ट करना है ताकि मैं आपको फील करा सकूं कि आपकी बॉडी में क्या चेंजेस होते हैं जब आप स्ट्रेस फियर हैप्पीनेस से गुजरते हैं. दूसरे इंसिडेंट या दूसरी सिचुएशन में हम एक हैप्पी इंसिडेंट देखेंगे जहां आपको बहुत खुशी हो. इट कुड हैव बीन योर वेडिंग, योर सिस्टर्स वेडिंग, अ हैप्पी इवेंट, अ हॉलिडे दैट यू वेंट फॉर, गुड टाइम यू स्पेंट विद योर फैमिली मेंबर्स, वेयर यू फेल्ट रियली हैप्पी एंड जॉयफुल. ठीक है, अगर आप सब रेडी हो तो मैं ये शुरू कर सकते हैं हम. इफ यू कैन जस्ट पुट इट ऑन द चैट आई विल नो इफ वी आर रेडी टू स्टार्ट दिस. Okay, so I guess we are ready. All right, so if you can all sit very comfortably, aram se baithiye. Take a deep breath, ek gehri saans lijiye, and as you breathe, breathe in all the positivity of the universe. As you inhale, inhale all the positivity, all the goodness, the wellness in this universe. As you exhale, exhale all the stress, all the anxiety, all the difficulties that you feel, all the negativity. Take another deep breath. And as you breathe, relax into this breath. Breathe in all the positivity of the universe and breathe out all your stress, your anxieties, and your tensions. Take another deep breath. And as you breathe, relax totally and completely into this breath. Continue to breathe normally, feeling the relaxation spreading through your body. Feel this relaxation in each and every part of your body. Now, as you breathe, become aware of each breath you take. Focus on your breathing. Go to a time in your past when you experienced a fearful or a stressful situation. अपने पास्ट में एक ऐसे समय पर जाइए जहां आपने एक डर वाली या गुस्से वाली सिचुएशन का सामना किया हो, जिसमें आपको बहुत डर लगा हो या आपको बहुत गुस्सा आया हो. Through the eyes of your mind, visualize this scene. Visualize who all are there. कौन है आपके पास, क्या हो रहा है वहां उस समय, क्या कहा जा रहा है आपको, वो वर्ड्स सुनिए. अपनी बॉडी में फील कीजिए उन वर्ड्स का क्या इम्पैक्ट है. स्कैन योर बॉडी फ्रॉम टॉप टू बॉटम. See how your body reacts to this situation. Slowly scan every part of your body. धीरे से ऊपर से नीचे तक अपनी बॉडी को महसूस कीजिए. आंखें बंद रखिए और देखिए कि आपके बॉडी के किस पार्ट पे आपको क्या महसूस हो रहा है. Feel your heartbeat. Connect to it. See the emotions which are being created in your body as a part of being in that scene through your mind right now. क्या थे वो शब्द जिनसे आपको डर लगा, क्या थे वो शब्द जिनसे आपको गुस्सा आया,
जब आपको गुस्सा आया तो आपको क्या महसूस हुआ, आपकी बॉडी को क्या महसूस हुआ? Connect to the feeling that the stress and the fear and the anger is creating in your body. उस इंसिडेंट को डिटेल में सोचिए, इफ यू बीन एबल टू कनेक्ट टू दिस फीलिंग दैट द एंगर एंड स्ट्रेस क्रिएटेड इन योर बॉडी, स्लोली स्टार्ट डिसोसिएटिंग विद इट, उसे धीरे से अब अपने चेतन मन से जाने दीजिए, लेट इट गो, इट वॉज इन द पास्ट, इट इज नॉट पार्ट ऑफ योर प्रेजेंट, बट कनेक्ट टू द इमोशनल चार्ज, जब आप उस एक्सपीरियंस में थे तो आपकी बॉडी को कैसा लग रहा था, ये ही वो इमोशनल चार्ज है जिसे आपको पकड़ना है। लेट दिस एक्सपीरियंस ऑफ एंगर और फियर गो, फोकस ऑन योर ब्रीदिंग वंस अगेन, अपनी ब्रीदिंग पर आप ध्यान रखें और आप जैसे आप ब्रीथ कर रहे थे उस एंगर और फियर को अपनी बॉडी से बिल्कुल दूर कर दीजिए और धीरे धीरे अपनी ब्रीदिंग पे फोकस कीजिए। जैसे आप अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करेंगे और आपकी बॉडी और ब्रेथ स्टेबलाइज होगी, आप अब एक आंखें बंद रखिएगा और अब एक ऐसे इंसिडेंट के बारे में सोचें जिसके थ्रू आप गए थे, जिसने आपको बहुत खुशी दी थी। जैसे कि मैंने कहा, it could be the birth of your child if it is a second pregnancy, it could be your wedding, it could be a holiday or good time you spent with your family. Create that scene in your mind. Who all are there? What is happening? क्या कर रहे हैं आप? कौन हैं वो लोग जो आपके आसपास हैं? आपकी बॉडी में ये कैसा फील हो रहा है? ये जो खुशी है वो आपकी बॉडी को कैसा फील करा रही है? Feel, scan your body from top to bottom. Stay with this feeling. See how it makes your heartbeat feel. See how it makes each part of your body feel. Connect to that feeling. Repeat the words or the scenes or the people around you and see what are they saying to you. Replay that entire scene in your mind. See how your body feels now. Connect to this feeling of happiness. Stay in this feeling for a little while. Revel in it. Enjoy it. And slowly bring your consciousness back to this moment, the now. Keep your eyes closed. Start breathing again. Focus on the thoughts which you're having, the happy thoughts. Feel the positivity running through your body. And very slowly, on the count of three, open your eyes. 3, 2, 1. You may open your eyes slowly now. Take your time. Is everybody okay? Any concerns that you would like to clarify, you can please type in the chat box. Okay. If everybody is fine, I see no further comments. Okay. So we can proceed. All right. So now you do understand the emotional charge that we were talking about. Each experience you have in life creates some kind of a response in your body. And the body has a cellular level memory. It will keep that memory intact in your subconscious mind. आपने जिन experiences के बारे में सोचा बहुत साल पुराने हो सकते हैं, लेकिन आज भी वो आपकी body में कुछ reactions ला रहे हैं. आज भी आप इन एक्सपीरियंस को अपनी बॉडी में फील कर पा रहे हैं,
दिस इज वॉट वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, क्योंकि इस पूरे स्ट्रेस की जो कहानी है इसी एक्सपीरियंस के साथ जुड़ी हुई है. नाउ वॉट आई वॉन्ट यू टू डू इज वेरी क्विकली टेक अ मिनट. हमने कुछ कॉजेस, अगर आप स्लाइड पे देखेंगे, हमने पहले कुछ कॉजेस लिस्ट किए थे स्ट्रेस के. कैन यू आइडेंटिफाई द इमोशनल चार्ज एंड द ओरिजिन ऑफ द स्ट्रेस फॉर यू? आपके पास पेन पेपर होगा जो हमने शुरू में कहा था. आप एक फटाफट लिस्ट बना लीजिए अपने लिए कि आपके क्या फियर्स हैं या आपका क्या स्ट्रेस है प्रेगनेंसी को लेके. और अब क्योंकि आपको इमोशनल चार्ज थोड़ा समझ आता है, उससे रिलेटेड इमोशनल चार्ज क्या है ये समझ लीजिए. अगर आपको ये दोनों चीज़ें समझ आ जाएंगी तो इसके पर काम करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा. तो मैं आपको टाइम देती हूँ, आप इस बारे में थोड़ा सा सोच के अपने लिए लिख लीजिए. ज़रूरी नहीं है कि आपका फियर इस लिस्ट में हो, बिकॉज सबके अलग होंगे, सबके एक्सपीरियंसेस अलग होते हैं, सबकी सोच अलग होती है, तो सबके फियर्स भी अलग होंगे. आप अपने जो फियर्स हैं वो आप लिस्ट डाउन कर लीजिए. अब जो सबसे ज़रूरी बात है कि हम इसको मैनेज कैसे करें. समझ आ गई कि भाई प्रोग्रामिंग है, कहीं से ये आ गया, मैंने फाइल कर दिया, मैंने गलत फाइल कर दिया, मुझे तो प्रेगनेंसी को स्ट्रेसफुल नहीं बनाना, हैप्पी एक्सपीरियंस बनाना है. तो अब हम इस स्ट्रेस की फाइल को हैप्पीनेस की फाइल में कैसे बदलें वो देखते हैं. सबसे पहले जो हम कर सकते हैं वो है मेडिटेशन. आपको मैं बहुत छोटा छोटा एक्सप्लेनेशन दूंगी इन सब चीज़ों का, एंड वी विल डू प्रैक्टिकल मेडिटेशंस आल्सो, सो यू विल बी एबल टू फिगर आउट हाउ दिस विल हेल्प यू. द सेकंड इज एफर्मेशंस. नाउ व्हाट आर एफर्मेशंस? अगर सब चीज़ें मेरी सोच से रिलेटेड हैं, क्यों? क्योंकि मैंने सोचा या मैंने सुना कि प्रेगनेंसी डिफिकल्ट हो सकती है, और जब मैंने ये सुना कि प्रेगनेंसी डिफिकल्ट हो सकती है, मैंने एक बिलीफ सिस्टम बना लिया उसके साथ कि यार प्रेगनेंसी तो बड़ी डिफिकल्ट होती है, और बार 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 सबकॉन्शियसली मैं इसको री इन्फोर्स करती चली गई. वो नेगेटिव थॉट मैं अपने अंदर सबकॉन्शियस लेवल पे बार बार सोचती चली गई. तो अब इस नेगेटिव थॉट को हमें पॉजिटिव करना है, उससे पॉजिटिव करने के तरीके को हम एफर्मेशंस कहते हैं. The third is breathing technique. So when you feel stressed, there are very simple breathing techniques, because breath is the basis of life. We are alive because we are breathing. तो अगर आप अपनी breath को manage कर पाएंगे या कुछ breathing techniques सीख लेंगे, तो जब भी आप stressful होते हैं ये आपको help कर सकती है. तो हम इनको थोड़ा detail में देखेंगे. और last technique जो हम देखेंगे वो है visualization. Now what exactly is visualization? Visualization is a technique which is used very commonly by sports personnel. इसका मतलब ये है जो आप चाहते हैं, आपका सबकॉन्शियस माइंड इमेजेस में सोचता है, फोटोज में सोचता है, सो उनके बारे में हम देख लेते हैं कि भाई कैसे चलता है. इससे पहले मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ. आई विल जस्ट गो टू द चैट बॉक्स एंड सी इफ वी हैव एनी क्वेश्चंस व्हिच आर पेंडिंग. प्लीज गिव मी अ मोमेंट. ओके, आई सी अ क्वेश्चन ऑन लॉस ऑफ स्लीप इन प्रेगनेंसी. सो अगर आपको लॉस ऑफ स्लीप है तो इसके कई तरीके आप हैं जिससे आप हैंडल कर सकते हैं. एक है कि आप दिन में बहुत ज़्यादा रेस्ट ना करें, कोई हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें जो डिपेंडिंग ऑन योर टाइप ऑफ प्रेगनेंसी इज परमिटेड टू यू. एंड द थर्ड इज इफ यू कैन लेट गो ऑफ द स्ट्रेस विच विल हैपन विद द वेज दैट आई विल टेल यू. लॉस ऑफ स्लीप का एक कारण स्ट्रेस होता है. अगर आप रात को उठ जाती हैं और बार बार आपका दिमाग चल रहा है कि बच्चा ठीक होना चाहिए, मेरी प्रेगनेंसी ठीक होनी चाहिए, सो दिस इज अ साइन एंड इंडिकेशन ऑफ स्ट्रेस. तो अभी जब हम ये चार टेक्निक्स कर लेंगे तो उसमें ये भी समझ आ जाएगा हाउ वी कैन लुक एट लॉस ऑफ स्लीप. एंजाइटी इन प्रेगनेंसी इज समथिंग वी आर ऑलरेडी एड्रेसिंग. ये मिसेस स्वाति श्रीवास्तवा का क्वेश्चन है, तो एंजाइटी के बारे में हम बात कर ही रहे हैं. थायराइड के लिए आई गेस डॉक्टर सुमिता विल बी एबल टू आंसर दैट बेटर. मिसेस चेतना का एक क्वेश्चन है, आई एम नॉट एबल टू लिसन. आई होप यू आर एबल टू लिसन नाउ चेतना, इफ नॉट जस्ट लेट अस नो. ओके, वेबिनार व्हेन डज इट बिगिन टू, वी आर ऑलरेडी लाइव. आयुषी, ओके. डाइट प्लान मिसेस प्रिया वर्मा का क्वेश्चन है, आई थिंक दैट ऑल्सो डॉक्टर सुमिता कैन हैंडल. रियली एंजॉयड, कैन वी डू दिस डेली एज अ माइंड योगा सेशन, मिसेस भाव्या सिंह. एब्सोल्यूटली यू कैन, आई हैव गिवन यू द बेसिक आइडिया. आप अपने आप भी ये कर सकते हैं रोज,
But just be careful to create positive thoughts. Don't go to the unpleasant part and don't go to the anger part, because that is not something that we want. What to do with the old incidents that are unpleasant? Mrs. Vartika Agarwal ka ye question hai. So I will tell you, Vartika, we can handle this with affirmations. Jo old incidents hain, jo baar baar aapke zehen mein aate hain aur replay karte hain, उन्हें आप affirmations के through handle कर सकती हैं. As I go back to the slide and when we get to the topic of affirmations, we'll be able to handle this as well. Okay, so all questions answered. I'll just proceed. Let's talk about meditation. So now, what exactly is meditation? Hindi में meditation को कहते हैं ध्यान लगाना. English में actually there is no equivalent word for meditation, but meditation is something which is known world over right now. So why do we meditate? Or usse pehle, what is meditation? So meditation is that process in which you sit still and you try and connect to that higher self, जिसके बारे में डॉक्टर सुमिता कह रही थी, जिसे आप भगवान, अल्लाह, जो चाहे कह लें, जो भी आप मानते हो एक हायर एनर्जी, एक हायर पावर है, उससे आप जब अपने आप को कनेक्ट करते हैं तो वो मेडिटेशन कहलाती है. योगा के अनुसार कुछ योगासन होते हैं जिन्हें करने से आपको मेडिटेशन में सहायता मिलती है. तो योगा इज एक्चुअली यूनियन, इट्स अ यूनियन ऑफ द आसनास एंड द प्रोसेस ऑफ मेडिटेशन. वो थोड़ा सा टेक्निकल है, बट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वी विल नॉट गेट इन टू योगासनास. हम जो करेंगे वो ये है कि अगर आप मेडिटेशन करना चाहते हैं तो इस वक्त आपको बहुत सारी एप्स मिल जाती हैं इंटरनेट पे जिसके थ्रू आप मेडिटेशन कर सकते हैं. अगर आपको इनमें से कुछ भी नहीं करना, कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दे सकती हूँ. सदगुरु की एक ऐप है ईशा के नाम से, जिसमें गाइडेड मेडिटेशन है 12 मिनट की. मैं ये कर चुकी हूँ तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी सेफ है, एंड वो आपको इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि आपने क्या करनी है, तो आप वो कर सकते हैं. सिस्टर शिवानी की बहुत सारे योगा पे, सॉरी मेडिटेशन पे यूट्यूब पे आपको वीडियोस मिल जाएंगे राजयोगा के नाम से, आप वो कर सकते हैं. और भी बहुत हैं जिनके बारे में शायद मुझे ना पता हो, बट आपको जो ठीक लगे आप ये मेडिटेशन कर सकते हैं. नाउ द थिंग इज कि मेडिटेशन से हमें फ़ायदे क्या होते हैं, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ मेडिटेशन. आई एम अ मेडिटेटर एंड फॉर मी I'm going to list down a few advantages जो मुझे दिखे और कुछ जो मुझे लगता है people who are expecting या इस pregnancy की state पे हैं उनको फ़ायदे होंगे, मैंने वो भी list किए हैं इसमें. तो पहला तो है एक awareness बढ़ जाती है आपकी. जब मैं कहती हूँ awareness, कुछ साल पहले I was not lucky enough कि when I was expecting मुझे awareness नहीं थी. तो मैं I did go through all the stress and the tension of pregnancy and I also had a very high risk pregnancy. How I wish मुझे उस टाइम अवेयरनेस होती, बट ये अवेयरनेस मेडिटेशन से अब आई है, ये नॉलेज मुझे अब है जो पहले नहीं थी. सो अगर हम जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में वो हमारी सोच का रिजल्ट है, तो ये अवेयरनेस कि हमें कैसे सोचना है ये आ जाती है. जैसे डॉक्टर सुमिता ने कहा कि हमें बुरा नहीं सोचना है, किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं करना है, जिन लोगों ने हमें हमारे साथ गलत किया उन्हें भी माफ़ कर देना है. ये चीज़ें बहुत ऐसे लगती हैं कि बड़ा मुश्किल है ये करना, पर जब आप मेडिटेशन करते हो आप में वो शक्ति और समझ आ जाती है, वो अवेयरनेस आ जाती है कि आप ये कर पाते हो. दूसरा है आप अपनी थॉट्स पे बहुत फोकस कर पाते हो. अभी क्या होता है, हम बहुत बार जब सोचने लगते हैं तो हम बह जाते हैं अपनी थॉट्स में. हम एक थॉट नेगेटिव आई, उससे एक और कनेक्ट हुई, उससे एक और कनेक्ट हुई, और हम ऐसे 25-30-40 थॉट्स क्रिएट कर लेते हैं. हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी नेगेटिव थॉट्स को मोमेंटम दे रहे हैं. पर जब आप मेडिटेट करते हैं, जैसे ही नेगेटिव थॉट आपके जहन में आती है आप उसे वहीं पकड़ लेते हैं और आप अपने ध्यान को किसी और बेटर चीज़ में लगा लेते हैं. आपको एक ग्रैटिट्यूड की एहसास होने लगता है. अक्सर हम क्या करते हैं, हर चीज़ के लिए क्रिटिसिज्म करते हैं कि अरे मेरे साथ ही हमेशा ऐसे होता है, वाई मी गॉड, वाई डज इट ऑलवेज हैपन टू मी. बट वेन यू मेडिटेट यू बिकम अवेयर ऑफ ऑल दैट यू हैव एंड यू बिकम ग्रेट. आई विल नॉट यूज द वर्ड ग्रेटफुल, बट देयर इज अ लॉट ऑफ ग्रैटिट्यूड यू हैव. Oh God, wow, I have a house to live in, I have food to eat, I have a fan, I have an AC. छोटी छोटी चीजें हैं जिन्हें हम for granted ले लेते हैं पर कभी उनके लिए gratitude नहीं दिखाते, तो gratitude आने लग जाता है. आपका एक structured routine बन जाता है जिसमें आप रोज
15-20 मिनट निकालते हैं और आप अपने लिए, अपनी ग्रोथ के लिए वो टाइम लगाने लगते हैं, आपका अपना डॉक्टर में फेथ बन जाएगा। अभी क्या है, एक फियर होता है कि यार मेरी सिचुएशन क्या है, डॉक्टर हैंडल कर लेगी, इज दिस द राइट डॉक्टर। बट व्हेन यू मेडिटेट यू हैव दैट फेथ इन द यूनिवर्स, द ट्रस्ट इन द यूनिवर्स कि मेरे साथ कुछ गलत नहीं होगा, मैं जहां हूं आई एम एट द राइट प्लेस, दिस हैज टू हैपन, इट विल हैपन। तो वो एक ट्रस्ट आ जाता है जिससे आपको हेल्प हो सकती है। सो दिस इज समथिंग आई लीव इट टू योर बेस्ट जजमेंट, जस्ट बी केयरफुल ऑफ द ऑथेंटिसिटी ऑफ द मेडिटेशन जो आप करेंगे। और इस समय कोई योगा से रिलेटेड बिना प्रॉपर गाइडेंस या टीचर के कोई योगासन वगैरह ना कीजिएगा फॉर मेडिटेशन। अगर आप सिर्फ पर्पसेस कि आप शांति से 10 मिनट 15 मिनट दिन में बैठ जाएं और दिमाग जहां जाते हैं जाने दीजिए, कोई बात नहीं, बट आप मेडिटेशन शुरू कर सकते हैं। द सेकेंड एस्पेक्ट विच देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन ऑल्सो कि मैं पुराने इंसिडेंट्स को अपने जहन से बाहर कैसे निकालूं, द थिंग्स दैट हैव हैपेंड इन द पास्ट, दैट कैन बी डन वाया एफर्मेशंस। हाउ डू एफर्मेशंस हेल्प? प्रेगनेंसी का एग्जाम्पल लेते हैं, पीपल हु आर नॉट एबल टू कंसीव, उनके लिए कहीं सबकॉन्शियस माइंड में मेरी प्रोग्रामिंग है कि मैं कंसीव नहीं कर पा रही हूँ, जिसके बारे में कॉन्शियसली मुझे पता नहीं। क्योंकि अगर मुझे पता होता, नोबडी विल क्रिएट अ डिफिकल्ट सिचुएशन फॉर देमसेल्व्स कॉन्शियसली। सो वॉट डू यू डू? यू हैव टू चेंज दैट प्रोग्रामिंग। टू एक्सप्लेन दिस आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल। आप सोचिए कि आपने एक कागज पे काले सर्कल ड्रॉ कर दिए, ये आपके नेगेटिव थॉट्स हैं। अब जब भी आप सोचते हैं और आपकी नेगेटिव थॉट्स चलती हैं, आप उन्हें मोमेंटम दे देते हो, तो वो काले सर्कल्स बढ़ते जा रहे हैं। आपने उन सारे काले सर्कल्स को सफेद करना है। कैसे? एक सफेद पेंसिल लेंगे और उस पर सफेद सर्कल्स ड्रॉ करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, तब तक जब तक वो सारे काले सर्कल्स सफेद ना बन जाए। ये हम कैसे करेंगे? ये हम करेंगे थ्रू एफर्मेशंस। तो एफर्मेशंस जो है वो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है हमारी नेगेटिव थॉट्स के लिए। अगर मेरी सबकॉन्शियस प्रोग्रामिंग है कि मैं कंसीव नहीं कर सकती, मैं उसको पॉजिटिव कर सकती हूँ। कैसे? आई कैन कंसीव, और आई कंसीव विद जॉय एंड ईज। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको एफर्मेशंस के दे देती हूँ, उसके बाद आप चैट पे प्लीज अपनी एफर्मेशंस बना के डाल दीजिएगा। इट विल हेल्प मी टू सी वेदर यू गॉट द आइडिया राइट और नॉट। बिफोर यू स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस, प्लीज लिसन टू माई इंस्ट्रक्शंस केयरफुली। जो एफर्मेशंस हैं उनके लिए कुछ बहुत बेसिक रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। पहला रूल जो है वो ये है कि आपकी एफर्मेशन पॉजिटिव होनी चाहिए। नो, डोंट, कैनॉट, विल नॉट नहीं आना चाहिए। इट शुड बी इन फर्स्ट पर्सन, आई से शुरू होनी चाहिए, क्योंकि वो आपके लिए है। सेकेंड रूल है वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में होनी चाहिए, ऑन गोइंग। I will conceive नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो फ्यूचर में रह जाएगा। I conceive with joy and ease. My pregnancy is easy. I am safe. My baby is safe. So ये कुछ examples हैं जिसमें आप अपनी affirmations बना सकते हैं। आप हिंदी में भी बना सकते हैं, मैं स्वस्थ हूँ, मेरा बच्चा स्वस्थ है। ये affirmations आप 21 बार करेंगे 21 दिनों के लिए। उससे क्या होगा कि ये आपके सबकॉन्शियस प्रोग्रामिंग बदल देगी, न्यूरोलॉजिकल पाथवे जो आपका एक बना हुआ है सबकॉन्शियस में उसको रिवर्स कर देगी। अगर आप अपनी एफर्मेशंस लिख सकते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ना सिर्फ आप सोच रहे हैं, आपकी आंखें से देख रही हैं और आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये प्रोग्रामिंग बैठती चली जाएगी। सो दीज आर द फ्यू रूल्स दैट यू मस्ट कीप इन माइंड व्हेन यू आर राइटिंग योर एफर्मेशंस। ओके, so I'm just going back to the chat box to see if there are any questions so far. Okay, we've answered till Vartika's question. Discomfort in back is normal. Okay, so Chetna, we will have to see what is the reason for the discomfort. Maybe you can just I'll ask Dr. Sumita once we are done to answer a few of these questions. From a therapeutic background, if you need answer to this, we'll have to connect separately, because I'll have to really get into the reason for the discomfort to be able to answer that. Ayushi is asking about breathing technique. So Ayushi, my next slide will be on breathing technique. So we will get to the breathing techniques then. Okay.
If you want, I can give you a breather for a minute over here so you can write down your affirmations and put them. बेसिक इश्यूज एफर्मेशन में अगर कुछ होंगे तो मैं अभी के अभी आपको उन्हें ठीक करा दूंगी. ओके, सो वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट स्लाइड एंड देन आई विल कम बैक टू द एफर्मेशन. नाउ विद रिगार्ड्स टू द ब्रीदिंग टेक्निक्स, ब्रेथ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वाइटल फंक्शन ऑफ आवर बॉडी. इट्स एन इनवॉलंटरी फंक्शन, अपने आप होता रहता है. हम कभी कहते नहीं अपने आप को, अच्छा अब आप सांस लो, अब दोबारा सांस लो, अब दोबारा सांस लो, वो तो चलती रहती है अपने आप. सो अगर हम स्ट्रेस में हैं, हमारा ब्रीदिंग पैटर्न अपने आप बदल जाता है विदाउट अस रियलाइजिंग. जब आपने वो एक्सरसाइज की थी जहां हमने इमोशनल चार्ज देखा था विद अ गुड एक्सपीरियंस एंड अ बैड एक्सपीरियंस, यू वुड हैव रियलाइज्ड दैट योर हार्ट बीट, योर ब्रीदिंग, एवरीथिंग चेंज्ड व्हेन यू वर थिंकिंग ऑफ द नेगेटिव एक्सपीरियंस. सो व्हेन यू आर अंडर स्ट्रेस, your body recognizes it and gives you signals. How do we rectify this? So the first technique that I will share with you is called cleansing breath. ye jo technique hai, jab aapke emotions jaise anger ho, stress ho, frustration ho, us time jab aapki breathing ka balance irregular ho jata hai, use regulate karti hai. to ye bhi this is again a practice that you'll have to do. And I will just check with you if you are going to practice this with me. Please ensure that you are on an empty stomach conditions, which means पिछले दो घंटे में आपने कुछ heavy नहीं खाया होना चाहिए. अगर आपने चाय पी है या पानी पिया है तो वो ठीक है, but कुछ heavy ना हो आपकी body में. आप अगर आपने कुछ ऐसा खाया है तो आप इस वक्त ये practice मत कीजिएगा, सीख लीजिएगा, बाद में आप इसे practice कर सकते हैं. Okay? इसके लिए दूसरी चीज ये कि आप प्लीज अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ये टेक्निक्स का यूज शुरू कीजिएगा, उससे पहले मत कीजिएगा प्लीज, क्योंकि आप सब समझते हैं इट्स अ क्रिटिकल सिचुएशन वी आर इन एंड द ऑब्जेक्टिव इज टू डू समथिंग गुड, नॉट टू हार्म आवरसेल्व्स. तो ये प्रिकॉशंस आप ध्यान में रखते हुए प्लीज इसके प्रैक्टिस कीजिएगा. सो पहली जो हम ब्रीदिंग एक्सरसाइज सीखेंगे वो क्लेंजिंग ब्रेथ है. इसके लिए आप कंफर्टेबली बैठ जाइए और प्लीज मुझे देखिए और मेरी इंस्ट्रक्शंस सुनिए और उसके बाद कीजिएगा. तो दो बार करेंगे हम, पहले मैं एक बार आपको दिखा दूंगी, फिर आप उसके बाद अपने आप कर सकते हैं. क्लोज योर आईज, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ थ्रू योर नोज विद द इंटेंशन ऑफ इनहेलिंग पॉजिटिव एनर्जी एंड देन ब्लो आउट थ्रू योर माउथ विद द इंटेंशन ऑफ एक्सहेलिंग ऑल द नेगेटिव एनर्जी, स्ट्रेस and the frustration which you may have inside you. So objective is to take in the positive vibrations from the universe and exhale all the negative feelings that we might be having inside us. So this is how you'll go. When you sit, you can sit on a chair comfortably. अपने पैर थोड़े से shoulder distance apart जो आपको comfortable हो. आप अपने हाथों को अपनी thighs पे palms facing upwards रख सकते हैं. अब आप अपनी आंखें बंद कीजिए or take a deep breath which is comfortable for you through your nose and exhale through your mouth. जब आप ये ब्रीदिंग कर रहे हैं, आपके मन में विचार चल रहा है, आई एम ब्रीदिंग इन द पॉजिटिविटी ऑफ द यूनिवर्स एंड आई एम ब्रीदिंग आउट द नेगेटिविटी. आप ये तब तक करें जब तक आप बैलेंस्ड फील ना करें. Once you feel balanced, you can come back to your normal breathing. If there are any questions with regards to this, you may please put it in the chat and I will check. The second type of breathing technique that we will discuss is equal breathing. Okay? Before we go there, you can practice this once with me if you are able to. So sit down comfortably, close your eyes, take a deep breath through your nose, with an intention to inhale the positive energy. Now exhale through your mouth with an intention of exhaling all the negative energy, stress, and the negative emotions you're feeling. Take another breath, breathe in all the positivity, breathe out all the stress, tension, and negativity. Continue breathing, breathe in through your nose,
Breathe in all the positivity. Exhale through your mouth. Breathe out all the negativity. Okay. So I'll just go and see if there are any queries before I move ahead. Okay, so I have one question on anxiety. तो आपको जब भी मिसेस तनु तिवारी का ये question है, आपको जब भी anxiety feel हो, आप ये breathing techniques कर सकती हैं. और अगर आप थोड़ी देर meditation में बैठ सकें तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा. Okay, we go to the next breathing technique, which is equal breathing. Now, equal breathing, जैसे कि नाम से पता चलता है, हमारा जो काउंट होगा ब्रीदिंग का इक्वल होगा, जिसका मतलब कि जब हम ब्रेथ लेंगे और जब हम ब्रेथ छोड़ेंगे वो इक्वल काउंट्स पे होगी. ये किस टाइम पे हमारे लिए हेल्पफुल होती है, जब हमारी इमोशंस, बॉडी की एनर्जी और फ्रेम ऑफ माइंड बहुत स्ट्रेस्ड होता है, उस टाइम के लिए इक्वल ब्रीदिंग इज वेरी इंपैक्टफुल. सो वी विल डू दिस वेरी क्विकली. क्लोज योर आईज, इनहेल थ्रू द नोज through a fixed count of 3, then exhale through the nose again to a fixed count of 3. So how will it go? Sit comfortably, close your eyes, inhale 1 2 3, exhale 1 2 3, inhale 1 2 3, exhale 1 2 3. You can do this at your pace, you need not go by my pace. आपको जो पेस ठीक लगे आप अपनी पेस सेट कर सकते हैं. द थर्ड ब्रीदिंग, विच इज द इजिएस्ट फॉर्म ऑफ ब्रीदिंग एंड दिस इज हाउ वी आर एक्चुअली सपोज टू ब्रीद, इज कॉल्ड एब्डोमिनल ब्रीदिंग. जब भी बच्चा पैदा होता है आप देखेंगे बच्चे हमेशा ऐसे ब्रीद करते हैं, बट एज वी ग्रो वी टेंड टू फॉरगेट एब्डोमिनल ब्रीदिंग. तो इसके लिए आपने क्या करना है, अपने हाथ को एब्डोमिन पे रख लेंगे आप, ये आपको रिलैक्स करता है. जब भी आपको स्ट्रेस या एंजाइटी हो आप एब्डोमिनल ब्रीदिंग कर सकते हैं फॉर रिलैक्सेशन. एंड नाउ ब्रीद इन थ्रू योर एब्डोमिन, डोंट प्रेडोमिनेंटली ब्रीद इन थ्रू योर चेस्ट. तो आप अपने एब्डोमिन से ब्रीद कीजिए ताकि आपका हाथ ऊपर नीचे जब मूव होगा आपको रियलाइज होगा कि एब्डोमिन बाहर आ रहा है और अंदर जा रहा है. सो दिस इज द एब्डोमिनल ब्रीदिंग. दीज आर द 3 टाइप्स ऑफ ब्रीदिंग दैट वी हैव डिस्कस्ड. एनी क्वेश्चन सो फार? Okay, so I proceed to the next technique of managing stress, which is visualization. Visualization kya hai? Everything which is created on earth was visualized in somebody's mind first. Agar aaj koi ek humne bahut achhi si building bana li, ya hum chand pe pahunch gaye, ya hamare paas spaceships hain, ye kaise possible hua? Kisi ne isko visualize kiya tha, yaar aise karenge, aise hi banayenge, mujhe wahan jana hai. And that's how the whole process started and we could reach where we had to reach. So visualization is a technique through which you can also get over your stress and fear and anxiety which is related to pregnancy. Emotional charge is the key. Aapne wo emotion feel kiya, wo hi ye hai jisse har cheez connected hai. To agar aap emotional charge ko samajh sakte hain, aap अपना नेगेटिव चार्ज समझ लेंगे. से फॉर एग्जाम्पल, मुझे बहुत डर है कि मेरी प्रेगनेंसी नॉर्मल नहीं होगी, तो मेरा इमोशनल चार्ज यहाँ क्या है, डर है. इस डर को मैंने चेंज करना है, किस में चेंज करना है, फियरलेसनेस में. तो उसको मेरे को चेंज करने के लिए इमोशनल चार्ज नेगेटिव जो है डर है उसे पॉजिटिव बनाना है, जो फियरलेसनेस है. तो अब मुझे अपने मन में वो सीन क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ पे मेरी प्रेगनेंसी या डिलीवरी हो रही है, मैं ठीक हूँ, बेबी ठीक है, और मैं इसको रोज विजुअलाइज करूंगी, रोज इसके बारे में सोचूंगी इन डिटेल. छोटे छोटे विजुअलाइजेशंस कीजिएगा, दिन में आप जितनी बार चाहें आप इसे कर सकते हैं. इमेज को बहुत डिटेल्ड बनाइएगा क्योंकि आपकी वही इमेज आपके लिए रियलिटी बनेगी. इसमें बिलीव कीजिएगा, बिकॉज ओनली वेन यू बिलीव 100% इन इट will it become a reality. अगर आपका emotional charge डर का ही रहा तो ये सारी चीजें आपको help नहीं करेंगे. वो belief आएगी जब आप उस डर को
फियरलेसनेस में बदल पाएंगे या कॉन्फिडेंस में बदल पाएंगे, इट द इमोशनल चार्ज विल डिपेंड ऑन यू, आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल। और इसको आप रीइंफोर्स कर सकते हैं पॉजिटिव एफर्मेशंस के साथ जो आप अपने लिए लिख सकते हैं, से फॉर जो हमने पहले डिस्कस की थी। ओके, ये जो अभी तक हमने डिस्कस किया थ्योरी और उस सब के लिए कुछ क्रेडिट्स हैं जो मैं देना चाहूंगी। द थ्योरी वॉज बेस्ड ऑन डॉक्टर जान कैपिस वर्क एंड द इमेजेस आई यूज फॉर द पीपीटी आर फ्रॉम गूगल। At this stage, actually, I would like to thank all our live audiences who have joined us via the various platforms. And we will now be getting into a meditation session. Now, this meditation is only for the closed group who have joined us through the link which was shared. So for people who would, be leaving us at this stage, in case you need further information on the meditation, you can connect with the hospital and they will guide you. I will request the support team if you could please confirm the live streaming has been stopped. Thank you so much for joining us, and it's been a pleasure for me to be able to share this with you. Gratitude to the universe for giving me this opportunity. Thank you. बाकी सब आप हमारे साथ प्लीज लिंक पे रहिएगा। हम अब एक मेडिटेशन का सेशन करेंगे, 5-7 मिनट आपके और मैं लूंगी टू जस्ट टेक यू थ्रू द प्रोसेस। थैंक यू। ऑलराइट, अब जो लोग हमारे साथ लिंक पे अभी भी जुड़े हुए हैं, मैं आप सबको एक छोटी सी मेडिटेशन कराऊंगी। ऑब्जेक्टिव इस मेडिटेशन का है कि आप कैसे अपने लिए एक हेल्दी प्रेगनेंसी, अपने बच्चे के लिए एक हेल्दी विजुअलाइजेशन कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा टाइम अब नहीं लूंगी, बस थोड़ा सा टाइम और आपका लूंगी। आप पहले प्लीज़ मेरी इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुनिएगा, और फिर एक ऐसी जगह जहां आप आराम से बैठ सकें वहां बैठ के ये मेडिटेशन मेरे साथ कीजिएगा। इस मेडिटेशन के दौरान आप प्लीज़ अपनी आंखें बंद रखिएगा, मेरी आवाज़ पे ध्यान दीजिएगा, और जो मैं आपसे कह रही हूँ आप उसे फॉलो कीजिएगा। सो वी आर रेडी टू स्टार्ट। प्लीज़ सिट इन अ वेरी रिलैक्स्ड पोजिशन, इफ नीडेड विद द सपोर्ट टू योर बैक। Close your eyes, and as you close your eyes, please start focusing on your breath. Take a deep breath. Inhale, exhale. Inhale, exhale. As you exhale, relax into this breath. With every inhalation, breathe in the positivity. With every exhalation, let out all the negative emotions which may be there in your body. Continue to breathe and relax. Allow yourself to relax completely as you continue to breathe. Now, as you continue to breathe, pull all your consciousness from all parts of your body to your heart.
Feel your heart beating. Connect to this feeling. Focus on every heartbeat. As you become conscious and aware of your heartbeat, slowly move your focus to the heartbeat of your child, the little being inside you. Feel the heartbeat of your baby. Feel the strong and healthy heartbeat of your baby. Focus on both the hearts beating as one. Visualize through the eyes of your mind, your baby drawing all the nutrients required for its growth and health from you. Visualize your body, your veins, your arteries, delivering these nutrients to the baby. Visualize the baby drawing all its nutrients and health from you. As you see this health flowing into your baby, now slowly focus on the feet of the baby developing inside your body. See the well-formed feet, the healthy feet, and slowly move your attention to the legs which are moving inside you as the baby develops. See them well formed. Move your attention further up to the hips of the baby. Visualize perfect, healthy hips of the baby. Now slowly move your attention further up to the abdomen of the baby. Visualize all the organs inside the abdomen. See them teeming with health, shining in the brilliance of health. Well developed. Slowly move your attention to the chest area, and here, see all the organs once again. See them developing like a normal, healthy baby. Slowly move your attention to the shoulders and the neck, the back of the baby is also well developed. Visualize a healthy baby. Now, from the back of the neck, move your attention to a well-formed head, forehead, eyes, nose, lips, front of the neck. Shift your attention to the baby's arms and hands. Now, in totality, visualize a very healthy baby inside your womb. Visualize this baby teeming with bright light and health. Every cell in the body of the baby is healthy, full with all the nutrition it needs for its growth. Visualize this scene for as long as you want.
as you see the completeness of your baby and the health of your baby, we move the focus to you, the mother who will nourish this baby. During these COVID times, you need protection, just like the baby, to stay healthy, positive, and safe. For this, now visualize a bright light from the source energy above you. See the brightness of the light shining on you. Feel yourself under the protective circle of this light. Visualize this light seeping into every pore of your body to provide you safety and security. To keep you safe from any negativity, as this light seeps into each pore of you, it also forms a circle around you, a circle of safety. Visualize the circle of safety around you, protecting you, giving you a safety cocoon inside which you and your baby are safe and healthy. See yourself transferring this bright light safety to your baby through your body. Absorb this light and transmit it to your baby. Feel the protection, the security that the supreme bright light is providing to you. You may revel in the safety. You may connect to the feeling of being safe and secure and your baby being healthy. Connect to the emotional charge you feel right now. Every day, connect to this emotional charge of safety and health for yourself and your baby. Now that the light has been absorbed by you and the baby, see the light slowly fade back into nothingness from which it came. As the light fades back, you become aware of your safety and the safety of your baby. Start connecting to your breath once again. Slowly become aware of your breathing in the now and present moment. As you become aware of the now and this moment, you realize that you and your baby are safe. With the awareness and belief of this safety, on the count of three, you will get connected to the present and now completely. You will be aware of the present moment. Slowly, on the count of three, allow yourself to open your eyes. 3, 2, 1. Open your eyes very slowly, very gently. Take your time. As you open your eyes, gently rub your palms 3-4 times and just apply your palms on your eyes. And then you may continue to breathe. Have a sip of water if you would like. Any concerns, you may please put it in the chat box.
Is everybody fine? Any concerns? Now, you may do this exercise for yourself every day. This will give you a lot of support and strength, and it will help you develop very strong belief that you are protected by the universe, which will also help the baby and you and your programming. So with this, we come to the end of our session. In case you do have any further questions, you can put it on the group or share it with the hospital, and we'll be happy to answer them for you. I thank Dr. Sumita for giving me this opportunity to be on this platform to be able to connect with all of you. Thank you, Dr. Sumita. Over to you. Thanks a lot, Payalji. It was indeed a great pleasure and a great opportunity to learn from you, for my patients, and also for me. I thank you so much for the good vibrations, good vibes you have given to all of us. There is a question in the chat box. Some people want to ask, somebody wants to ask, we have to exhale from mouth or nose. Could you please answer this question? Okay. So for the first breathing technique, which was cleansing breath, we exhale from the mouth. For the second breathing technique, which was equal breathing, we inhale and exhale through the nose. And the third is abdominal breathing, which is normal breathing. You just place your hand on the abdomen and focus on the abdomen for breathing. That's through nose again. Okay. Then there is another question. Mrs. Vartika has asked, what is the best time to do this meditation exercise, meditation? Okay. So as such, there is no time for meditation. Whenever you feel like it, you can do it. But a good time would be when you're on empty stomach, because if your stomach is full, you tend to fall asleep when you sit down in meditation. Suggested time is morning when you get up, but it depends on your situation. If you think you are busy at that time, you can do it any time during the day. The only time you should avoid meditation is from 11:30 till 12:30 at night. Okay, then there is one of the participants asked, what do you have to say about dealing with thyroid problem during pregnancy? So for this, my explanation would be that thyroid problem is a very simple. I think we have lost connection with Dr. Sumita, so we'll just wait till she can log back on. So I think we've lost connection. Dr. Sumita's back. Somebody wanted to ask that... she has a thyroid problem. So the answer to this would be that the thyroid problem is very easy to be dealt with during pregnancy. It's a very simple problem. And you have to just take thyroid medicine each and every day. You don't have to forget taking that. And it is the easiest problem to be dealt with. We do not have to even tell you to consult an endocrinologist for that. And this, if the thyroid problem is solved, that you will understand this by getting a TSH done. If your TSH is okay after taking thyroid, then this is not going to cause any problem in your unborn baby, in the baby in the womb. So at the end of the session, I would like to tell you all that
we at Astha Maternity and Laparoscopy Center would keep on doing such activities in the near future also. And to know more about the different activities, the free webinars, you have to just follow our Instagram account, and we would be sharing all the information. You can log in to our account. You can follow it. The Facebook account is also there. You can follow us on the Instagram account also. You can find out by the name of Ask the Maternity and Laparoscopy Center. Every fortnight, we are trying to do this because we have to just deal with this COVID situation in a manner that we do not have to keep you calling for small things in the hospital, and so that we can give you the information right at your homes. We have to just, we are organizing this webinar every fortnightly. In the near future, we would be organizing a diet in pregnancy also. Dietitian would be here with us. We will have that after around 15 days. And then we will have a physiotherapist with us in the next webinar, in which we will be telling you about how to deal with common problems, backache and leg pains and difficulty in walking and all also. So at the end, I would like to thank all the organizers. Thank you so much. Thanks to Payal also, who has joined us and given us so much of information. I thank you so much, Payalji. And thank you so much.